ये चेक करें फ्रेंड, ये हो चुका हमारा फाइनल फ्रेंड। इतना ज़्यादा ग्लॉस है, खुद से बाल भी झाड़ सकते हो। ये एम्पोरियो का पॉलिश किया हूँ मैंने, एक्सट्रियल वाटर प्रूफ आम पॉलिश से सबसे ज़्यादा इसकी लाइफ है। और मेरे चैनल पर पूरी फुल वीडियो आ चुकी है, 40 मिनट की वीडियो, बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाली है आपके लिए। पेंटर भाई से पीले उस वीडियो में एंड तक बने रहना, पूरी डिटेल आपको साथ शेयर करूंगा, वो भी हिंदी में बताया हूँ पूरा। और मोहनर जी जैसे कि नए और काम कराना चाहते हैं, ज़रूर करा सकते हो। उस वीडियो ज़रूर जाके क्लिक करके देखें, पूरी फुल वीडियो मेरे चैनल पर आ चुकी है और पूरी हिंदी में नॉलेज दिया हूँ, पूरी फुल प्रोसेस के साथ। बहुत मेहनत करके वीडियो बनाया हूँ, तो कृपा करके एंड तक बने रहें। तो फॉलो भी करें मेरे चैनल।